बजट कम है और गेमिंग करना है तो इस कॉन्फ़िगरेशन में बिल्ड करा लो। कुछ भी देख तो लो कॉन्फ़िगरेशन। इस पीसी में हम यूज किया Ryzen 3 प्रोसेसर, 8GB रैम, 250GB SSD और B450 मदरबोर्ड। और ये कैबिनेट, 22 इंच मॉनिटर, कीबोर्ड, माउस, UPS। जब तक कस्टमर सोच रहे थे इसमें क्या क्या गेम चलाना है, उससे पहले हम असेंबल कर दिए। और ये सब में ज्यादा बजट भी नहीं लगता, ये पूरा सेटअप 20 से 25 हजार के अंदर हो जाता है। इसमें बस कैबिनेट पे वेरी करेगा प्राइस, तो इसमें कस्टमर को दिखावा नहीं करना था, इसलिए सब कुछ बजट वाला यूज किया और जिसका काम हो बस वही पार्ट यूज हुआ है। और ये पीसी बिल्ड अच्छा लगा हो तो सपोर्ट करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।